कालू भाई बहुत बड़ अनर्थ हो जाइए। जगू को से डाहाणीटा कूଅ भीतर को टाणी नहीं। जल्दी चल जा गोवर्धन गुणिया पाखक ता पाखरे किछि ना किछि उपाय निश्चय थिबो। से दुष्ट डाहाणीर आमे दिन बेले किछि भी करि परिबानी। मो शक्ति दिन बेले किछि भी काम करिवनी। हमकु राति होबा जाय अपेक्षा करियाकू पड़िबो। ओम क्लीं ग्लीं स्लीं चामुंडाय नमः। ओम क्लीं ग्लीं स्लीं चामुंडाय नमः। गोवर्धन गुणियार से मंत्र डाहाणी को बहुत कष्ट दिए, जहा द्वारा से डाहाणीटी कूଅ भितरु बाहरी आसे। ए दुष्ट डाहाणी, तू जदि तोर भल दशा चाहूचु ताले से छुआ को फेरई दे। आउ ए गाँ छाड़ी सबुदिन पई तू पळई जा। मु छुआ को मारी की खाई देबी, ता सह तम गाँ रे समस्त को मारी की खाई देबी। तू मोर किछि भी करि परिबुनी।